राजकुमारी क्या हुआ? मैडम मेरे जुकाम हो गए 3 दिन से। और क्या हो रहा नाक है? से पानी चल रहा था कल से, तो आज थोड़ी सी हवा में भी निकलूँ ना, तब ये हाँ। लग गया कि ना नाक एकदम साँस बंद हो जाए मेरे से। नमस्कार, आपको भी इनकी तरह सर्दी खांसी जुकाम हो रहा है और आप प्रेग्नेंट है, घबरा रही हैं कहीं मेरे बच्चे को नुकसान तो नहीं हो जाएगा, मैं क्या करूं? तो आइए जानते हैं आप घर पर क्या कर सकती हैं। सबसे पहले गुनगुने पानी पीती रहें, हाइड्रेशन का अच्छा ध्यान रखें। आपको लग रहा है सर भारी है, नाक बंद हो रहा है, तो आप अदरक वाली चाय पी सकती हैं। इसके अलावा अदरक शहद का काढ़ा बनाकर पी सकती हैं और गर्म चीजों का सेवन करें, जैसे सूप है, गरम गरम दाल है या गरम दूध है। रात को सोते वक्त हल्दी वाला दूध पिए। इसके साथ में अगर आपको लग रहा है गले में खराश है, दर्द हो रहा है, तो नमक के गार्गल करें सुबह और शाम। नमक के पानी को पिए ना, थूक दे। साथ में अगर नेजल ब्लॉक लग रहा है, नाक भरा भरा सा लग रहा है, तो स्टीम ले लें। स्टीम के साथ में विक्स वेपोरब भी डाल लें ताकि आपका नाक खुल जाए। रेस्ट करें। रेस्ट के दौरान आपकी रिकवरी होगी। उस दौरान आप अपने बच्चे की फिटल मोमेंट भी महसूस करें। अपने बॉडी के टेम्परेचर का ध्यान रखें, कहीं आपको हाई ग्रेड फीवर तो नहीं है। साथ में आप प्रोटीन रिच डाइट लें, फ्रूट्स लें, जिससे आपकी इम्यूनिटी बढ़े। प्रेगनेंसी में सर्दी खांसी जुकाम होना एक आम बात है और ज्यादातर केसेस में 3-4 दिन में ठीक भी हो जाता है, परंतु कभी कभार अगर आपकी इम्यूनिटी बहुत ज्यादा कम है तो ये निमोनिया में कन्वर्ट हो जाता है। ऐसे में आपको क्या ध्यान रखना है कि डॉक्टर से सलाह कब लें। अगर आपको हाई ग्रेड फीवर है या आपकी प्रेगनेंसी हाई रिस्क है या फिर आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है या बच्चे की मोमेंट फील नहीं हो रही और 3-4 दिन हो गए आपका जुकाम भी सही नहीं हुआ, तो डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। कभी कभार ये सामान्य सा दिखने वाला जुकाम आपको निमोनिया की तरफ भी ले जा सकता है। अपनी मर्जी से कोई दवाई ना लें। अगर आपको मामूली बुखार है तो आप पैरासीटामोल यूज कर सकती हैं। इसके अलावा रात को सोते वक्त हल्दी वाला दूध लें और फिटकरी वाले पानी में अपने पाँव डिप करें और उसके बाद में पोंछकर सरसों का तेल या फिर बादाम के तेल से मसाज करें। इससे आपकी बॉडी में थोड़ा गर्माहट आएगी और आपके जुकाम ठीक होने की संभावना बढ़ जाती है। धन्यवाद।